बेमेतरा में एसडीआरएफ दुर्ग द्वारा आपदा प्रबंधन को लेकर मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। शमशाद बेगम एवं महिला कमांडो टीम के आग्रह पर आयोजित इस मॉक ड्रिल में डीएसपी मणिशंकर चंद्रा, सिविल डिफेंस प्रभारी शेखर बोरवेकर सहित अधिकारी मौजूद रहे। ड्रिल के दौरान बाढ़ बचाव, डीप डाइविंग, बोट दुर्घटना प्रबंधन और सीपीआर का प्रदर्शन किया गया। इस अभ्यास में महिला कमांडो टीम के 350 से 400 सदस्य शामिल रहे। ग्रैंड न्यूज के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।